प्रणाम मालकिन। मालकिन, मैं आपके लिए मिठाई लाई हूँ। आज मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि आज मेरा बेटा चुन्नी लाल दिल्ली नगर विधानसभा का विधायक बन गया है। मालकिन, ये लीजिए मिठाई, मुंह मीठा कीजिए। मौसी, तुम बड़ी किस्मत वाली हो। पता नहीं मेरी जिंदगी में ये सौभाग्य कब मिलेगा, कब मेरा बेटा राहुल इस देश की सत्ता को संभालेगा। पता नहीं कब आएंगे हमारे अच्छे दिन।